हेलो दोस्तों, वेलकम है आप सभी का आज के इस नए वीडियो में। अगर आप फार क्राई 2 खेलना चाहते हैं और आपके पास कुछ इस तरीके का एरर आता है तो आज मैं आपको बताऊंगा कि आप उसे कैसे ठीक कर सकते हैं। ठीक है, मैं आपको डिमॉन्स्ट्रेट करके नहीं बताऊंगा क्योंकि यूट्यूब का पॉलिसी वायलेशन हो जाता है। ठीक है, पर मैं आपको बताऊंगा, वर्बली बताऊंगा कि आप कैसे क्या कर सकते हो। ठीक है, तो ये मेरा जो फोल्डर है फार क्राई 2 का एक्सट्रैक्ट किया हुआ है फोल्डर है, यहीं से मैंने इंस्टॉल भी किया। यहाँ पर सेटअप है। ठीक है, यहाँ बस आपको एक फ़ोल्डर मिलेगा रेज़र 1911 करके, यहाँ बस किसी और नाम से भी हो सकता है। तो इसे आप ओपन करोगे, ये जो एग्जीक्यूटेबल फाइल इसे कॉपी करना और जहाँ बस आपने इंस्टॉल किया है, जैसे कि मैंने यहाँ पर इंस्टॉल किया हुआ है, यहाँ पर जाके ना इसको रिप्लेस कर देना। ये पुराना वाला है और वहाँ से जो कॉपी करोगे ना उसको रिप्लेस कर देना। तो इससे जो आपका गेम है ना वो स्टार्ट हो जाएगा और कोई एरर नहीं देगा। ठीक है, तो इस तरीके से आप सॉल्व कर सकते हो अपने प्रॉब्लम को। और इस वीडियो के लिए बस इतने ही। अगले वीडियो में फिर मिलता हूँ, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू एंड हैव अ नाइस डे।